Hello students, let's start with the chapter A Stormy Adventure. This is a chapter of class 7th DAV board. First of all, let's discuss about the title. A Stormy Adventure. Stormy means bad weather. Jab aandhi aur tufaan bahut zyada ho, that is known as stormy weather. Adventure means an unusual, exciting and daring experience. Example, roller coaster ride. Now read the story of Vishal and Rohini. Rohini's adventurous journey to Philippines. First of all, the name of the ship is MV Trishna. Rohini and Vishal, they are sibling, and their father, Mr. Kumar, is the captain of the ship. They are going to Philippines. Philippines is a group of more than 7,000 islands. This is an Asian country. The MV Trishna gave a gentle lurch, not seasick again, exclaimed Vishal, looking at his younger sister Rohini in deep disgust. As she groaned and held her stomach, can't imagine why you came along at all. You surely didn't think it would be smooth sailing all the time. Now, MV Trishna is the name of the ship, as I told you earlier also. It gave a gentle lurch. Lurch means to roll one side. Ek taraf jhukna ya ek taraf को होना या उसको एक सडन उसमें झटका लगना उसको हम लर्च कहते हैं. नॉट सी सिक अगेन. सी सिक का मीनिंग है बीमार होना, स्पेशली वो लोग जो वॉयज पे, वॉयज मीन जो शिप से जर्नी कर होती है, जर्नी बाय शिप इज़ कॉल्ड वॉयज. जो वॉयज पे जर्नी करते हैं और उसमें बीमार हो जाते हैं, जो वाया शिप थ्रू शिप जर्नी नहीं कर सकते, दे टू देम वी कॉल्ड सी सिक पीपल. Now this problem, Rohini is facing this problem of seasickness, and Vishal is getting very angry on Rohini that why she came along when she knew that she is suffering from seasickness. Now he is feeling disgust. Usko bura lag raha hai, something you don't like. Ki Rohini kyun har baar saath aati hai, jab wo bimar ho jati hai usko malum hai. And Rohini is groaning. Groaning means to cry in pain, and held her stomach. Held means to hold. द फॉर्म ऑफ होल्ड, होल्ड हेल्ड हेल्ड. रोहिणी ने अपनी स्टमक पकड़ी हुई है. एंड ग्रोनिंग मीन्स टू क्राई इन पेन. पेन से वो ग्रोन कर रही है और विशाल उसको डांट रहा है कि क्या उसको लगता है कि हर बार जो सेलिंग है, जो जर्नी है, वो इतनी स्मूद होगी कि उसको कुछ नहीं होगा. इट मीन्स जितनी बार भी रोहिणी साथ जाती है, शी सफर्स फ्रॉम सी सिकनेस. एंड विशाल इज़ गेटिंग इरीटेटेड बाई दिस थिंग. रोहिणी ओनली मेड एन इन आर्टिकुलेट साउंड and disappeared under the bedclothes. Vishal shook his head in exasperation and turned to look at the calendar. 2 days more to go before they touched the land. I might as well see what Papa is doing on the bridge. Now Rohini made only an inarticulate sound. Inarticulate means which is not expressed clearly. जब हमें कोई कुछ कहता और हम आगे से या इस तरह की कोई साउंड करते हैं जो क्लियरली एक्सप्रेस ही नहीं करती हम क्या कह रहे हैं, दैट इज़ इनआर्टिकुलेट साउंड. क्योंकि विशाल रोहिणी को डांट रहा है, इसलिए रोहिणी इसी तरह की एक साउंड करके बेड क्लोथ्स यानी कि बेडशीट में अपना मुंह छुपा लेती है, डिसअपियर हो जाती है, प्रॉपरली अपने आप को टक इन कर लेती है बेडशीट में. विशाल भी गुस्से से अपना हेड शेक करता है. शुक हिज हेड. शेक, शुक, शेकन फॉर्म्स हैं. हिज हेड इन एग्जास्पिरेशन. एग्जास्पिरेशन मीन्स अनॉयंस, नाराज़गी. किससे नाराज़ है विशाल? रोहिणी से, क्योंकि वो हमेशा सीसिकनेस से, सी सिकनेस की उसको प्रॉब्लम है और फिर भी वो साथ आ जाती है. नाउ ही इज़ लुकिंग एट द कैलेंडर एंड ही सेइंग टू मोर डेज दे हैव टू लिव ऑन द वाटर, टू लिव ऑन द ओशन एंड देन दे विल रीच ऑन द लैंड. नाउ ही इज़ गोइंग टू हिज फादर हु इज़ ऑन द ब्रिज. ब्रिज इज़ द अपर मोस्ट पार्ट ऑफ द शिप फ्रॉम वेयर इट इज़ नेविगेटेड. नेविगेटेड मीन्स जहाँ से हम उसको चलाते हैं शिप को, उसको हम ब्रिज कहते हैं. The Trishna was on her way to Philippines. Philippines, as I have told you earlier also, is an island which is comprising more than 7,000. Is a country which is comprising more than 7,000 island. The ship was carrying a special cargo of food for the people of small islands in the South China Sea, which had been struck by a devastating typhoon a few days earlier. This had swept inland, leaving a boiling trail of destruction. कहते जो शिप है वो एक स्पेशल कार्गो. कार्गो क्या है? थिंग्स दैट आर कैरिड इन शिप और ट्रेन और एयरक्राफ्ट. जैसे हम ट्रेन को कहते हैं मालगाड़ी, दैट इज़ अ कार्गो ट्रेन, और फ्रेट ट्रेन हम उसको बोलते हैं.
कहते हैं कि जो शिप है वो एक कार्गो शिप है, पैसेंजर शिप नहीं है, उसमें कोई भी यात्री नहीं है, पैसेंजर्स नहीं है। इट इज़ टेकिंग कार्गो ऑफ फूड फॉर द पीपल दोज हु हैव मेट विद द टाइफून। साउथ चाइना सी की तरफ जो फिलीपींस के कुछ आइलैंड्स हैं वहाँ पे एक टाइफून आया है। टाइफून क्या है? टाइफून मीन्स अ वायलेंट ट्रॉपिकल स्टॉर्म विच इज़ वेरी विद वेरी स्ट्रॉन्ग विंड्स। बहुत स्ट्रॉन्ग विंड, बहुत आंधी तूफान वहाँ पे आया है, तूफान आया है जिसकी वजह से वहाँ बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हुई है, सब कुछ ख़त्म हो गया है, सब कुछ स्वीप हो गया है। इनलैंड मीन्स इंटीरियर पार्ट ऑफ द कंट्री में सब कुछ स्वेप्ट हो गया। दिस हैड स्वेप्ट एवरीथिंग। दिस यहाँ टाइफून को कहा गया है कि टाइफून ने सब कुछ स्वीप कर दिया, साफ़ कर दिया, ख़त्म कर दिया। एंड डिवास्टेटिंग मीन विच कॉज मच डिस्ट्रक्शन लीविंग अ वायलेंट ट्रेल ऑफ डिस्ट्रक्शन। ट्रेल मीन्स साइन। बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन है, हर तरफ बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हुई है और जो कि टाइफून द्वारा की गई है। एंड तृष्णा शिप इज़ टेकिंग कार्गो ऑफ फूड फॉर द पीपल दोज हु आर लिविंग देयर एंड दोज हु आर मेट विद दिस टाइफून। विशाल एंड रोहिणी हैड डिसाइडेड टू अकंपनी देयर फादर कैप्टन कुमार दिस समर ऑल्दो देयर मदर वॉज स्टेइंग बिहाइंड एज ग्रैनी वॉज अनवेल। द चिल्ड्रन हैड एन्जॉयड द सी पैसेज विद वीडियो मूवीज एंड बुक्स ऑन बोर्ड बट नाउ द सी लुक चॉपी एंड रोहिणी फेल्ट रादर सी सिक। कहते विशाल और रोहिणी जो हैं उन दोनों ने डिसाइड किया कि वो अपने फादर के साथ आएंगे। कंपनी मीन्स टू गो टुगेदर, उनके साथ जाएंगे, कंपनी मीन्स उनको कंपनी करेंगे वहाँ पे। फादर का नेम है कैप्टन कुमार एंड द सीजन इज समर बट देयर मदर इज़ एट होम, शी इज़ स्टेइंग विद द ग्रैनी। ग्रैनी मीन्स ग्रैंड मदर बिकॉज रोहिणी एंड विशाल्स ग्रैंड मदर इज़ नॉट वेल, सो दैट इज़ वाई मदर हैज़न कम ऑन द शिप। The children are enjoying their sea voyage, sea passage. Passage means journey. वो अपनी ship की journey को अब enjoy कैसे कर रहे हैं, कैसे time pass कर रहे हैं ship के ऊपर, video movies देख देख के और books पढ़ के। Books on board means to board means to you know books पढ़ रहे हैं board पर, यानी कि ship पर वो books पढ़ के अपना time pass कर रहे हैं। But now the ship looked choppy. चॉपी मीन्स रफ़ विद मैनी स्मॉल वेव्स। उसमें छोटी छोटी वेव्स आने लग गई हैं जो कि काफ़ी रफ़ हैं, जिनको देख के लग रहा है कि जो वेदर है वो ख़राब होने वाला है। एंड रोहिणी फेल्ट रादर सी सिक। रोहिणी इज़ फीलिंग सी सिक, सम वट सी सिक। उस रादर के अदरवाइज काफ़ी सारे मीनिंग होते हैं बट हेयर इट मीन्स सम वट, कि थोड़ा सा उसको सी सिकनेस की प्रॉब्लम अब दोबारा से स्टार्ट हो गई है। विशाल क्लाइम द लेडर अ लिटल अनस्टेडिली एज द शिप गेव एन अनएक्सपेक्टेड रोल Getting your sea legs, laddie, grinned chief officer. Now Vishal, who has gone on the bridge, he is trying to climb the ladder. Ladder is portable stairs. ऐसी सीढ़ियाँ जिनको हम कहीं भी उठा के लेके जा सकते हैं, उनकी जगह चेंज कर सकते हैं, they are known as ladder. A little unsteadily. Unsteadily means irregular movement. Properly उससे वहाँ पर चला नहीं जा रहा, क्योंकि ship पर properly चलना इतना आसान नहीं होता। It is very difficult. फॉर अ नॉर्मल ह्यूमन बींग, स्पेशली जब शिप एक लर्च लेता है तो हम इम्बेलेंस हो जाते हैं। एज द शिप गेव एन अनएक्सपेक्टेड रोल, सेम थिंग हैज़ हैपन्ड। शिप ने एक रोल दिया एंड विशाल जो है ही इज़ अबाउट टू फॉल। गेटिंग योर सी लेग्स लाडी, ग्रिंड चीफ ऑफिसर। ग्रिंड इज स्माइल। चीफ ऑफिसर जो हैं वो ऊपर खड़े हैं, इफ़ यू कैन सी इन द पिक्चर। एंड विशाल इज़ अबाउट टू फॉल एंड ही इज़ ग्रिन मीन्स ही इज़ स्माइलिंग एट विशाल। उसका मजाक उड़ा रहे हैं और उसको कह रहे हैं लाडी क्या तुम अपनी सी लेग्स सीख रहे हो, दैट इज़ अबिलिटी टू वॉक ऑन अ मूविंग शिप। क्या तुम इस चीज़ को सीख रहे हो, आर यू गेटिंग योर सी लेग्स। हु वॉज कमिंग डाउन फ्रॉम दैट लेडर। यू आर क्वाइट अ सी मैन रियली विद दैट रोलिंग गेट, विशाल ट्राई टू लुक मॉडेस्ट। अब वो उसको कहते हैं कि तुम तो सचमुच के एक सीमैन हो। चीफ ऑफिसर विशाल को कह रहे हैं कि तुम तो सचमुच के सीमैन हो, देखो तुम्हारी गेट, गेट मींस चाल, कितनी झूलती है, कितनी झूलती हुई चाल है तुम्हारी, तुमसे सीधी तरह चला भी नहीं जा रहा, तुम तो सचमुच के सीमैन हो। एक्चुअली उनके कहने का मतलब है कि तुम बिल्कुल भी सीमैन नहीं हो, तुम्हारे पास सी लेग्स नहीं है, तुम शिप पे प्रॉपरली चल नहीं पा रहे। एंड ही इज़ एक्चुअली मेकिंग फन ऑफ विशाल एंड विशाल ट्राई टू लुक मॉडेस्ट। विशाल इस पर कुछ भी नहीं कहते, कुछ आर्ग्यूमेंट नहीं करता, विशाल चुप रहता है, मॉडेस्ट रहता है। एंड मॉडेस्ट अदरवाइज मीन्स नॉट टॉकिंग मच अबाउट योर ओन क्वालिटीज़, अपने बारे में, अपनी क्वालिटीज़ के बारे में बोस्टिंग करने
बोस्टिंग ना करने को हम मॉडस्ट कहते हैं। आउटसाइड द स्टफी अकोमोडेशन द सी एयर वॉज फ्रेश एंड वेट। विशाल टुक अ डीप ब्रेथ। देर वॉज अ स्प्रे ऑफ वाटर ऑन द डेक एज ही क्रॉस हिज वे जिंजरली टूवर्ड्स हिज फादर इन द व्हील हाउस। आउटसाइड द स्टफी अकोमोडेशन, अकोमोडेशन का मीनिंग वैसे घर होता है, यहाँ पे वो छोटा सा कैबिन है जहाँ पे विशाल और रोहिणी आपस में बात कर रहे थे। इट वॉज स्टफी, पूरा सामान से भरा हुआ था। एज द शिप इज़ अ कार्गो शिप एंड टेकिंग फूड फॉर द विक्टिम्स ऑफ फिलीपींस दोज हू आर मेट विद द टाइफून एंड देर वॉज अ लॉट ऑफ डिस्ट्रक्शन। तो ये लोग उनकी हेल्प करने जा रहे हैं, उनको फूड प्रोवाइड करने जा रहे हैं। तो जिस कैबिन में ये लोग थे वो पूरा स्टफी था। वहाँ से जब बाहर आता है विशाल तो उसको बहुत फ्रेश एयर प्लस वेट एयर फील होती है, बिकॉज ओशन पे एयर जो है दैट इज़ फिल्ड विद मॉइस्चर, उसमें वाटर वेपर्स होते हैं। विशाल टुक अ डीप ब्रेथ, विशाल वहाँ पे ऊपर खड़ा होकर डीप ब्रेथ लेता है, खुल के सांस लेता है। देर वॉज अ स्प्रे ऑफ वाटर ऑन द डेक एज ही क्रॉस्ड हिज वे जिंजरली। जिंजरली मीन्स केयरफुली। शिप के साथ नीचे टकरा के काफ़ी सारा पानी ऊपर आके शिप के डेक पे यानी अपर पार्ट पे गिरता है, पूरा एक स्प्रे होता है पानी का और उस पर वो जो डेक है वो गीला हो जाता है। सो दैट विशाल स्लिप ना हो जाए इसलिए वो जिंजरली चल के अपने पापा के पास व्हील हाउस में जाता है। व्हील हाउस मीन्स स्टेयरिंग, जहाँ पे स्टेयरिंग व्हील है जहाँ से शिप चल रहा है वहाँ पे वो जाता है एंड बहुत केयरफुली चल के अपने फादर के पास वो वहाँ पे जाता है। कैप्टन कुमार हैड अ वरिड लुक ऑन हिज फेस। ही वॉज स्टेयरिंग रेस्टलेसली एट द बैरोमीटर विच हैड फॉलन स्टीपीली। ही लुकड अप एट विशाल। वेल इट लुक्स लाइक वी आर इन फॉर रफ वेदर सून। इट्स टाइफून टाइम इन दीज पार्ट्स, यू नो समथिंग इज़ ब्रूइंग। जब वो अपने फादर के पास जाता है वो देखता है कि उसके फादर कैप्टन कुमार जो हैं वो बहुत ही वर्ड हैं। ही इज़ लुकिंग केयरफुली, स्टेयरिंग मीन्स टू लुकिंग केयरफुली, रेस्टलेस मीन्स बेचैन। जब हमें चैन नहीं आता, जब हमारा मन चिंतित होता है, वर्ड होता है, तो बहुत रेस्टलेसली वो बैरोमीटर की तरफ देख रहे हैं। बैरोमीटर इज़ अ डिवाइस विच टेल्स यू अबाउट द एटमोसफेयरिक प्रेशर, कि एटमोसफेयर का प्रेशर, विंड का प्रेशर कितना है। तो वो उसकी तरफ देखते हैं और वो उसको बताते हैं कि जो बैरोमीटर है इट इज़ फॉलिंग, उसका वो ड्रॉप हो रहा है स्टीपीली मीन स्पीडीली, बहुत रैपिडली जो बैरोमीटर है इट इज़ फॉलिंग। एंड ही लुकड अप एट विशाल एंड ही सेड दैट आई थिंक दैट वेदर इज़ गोइंग टू बी रफ सून, इट्स टाइफून टाइम नाउ। बिकॉज ही इज़ अ कैप्टन ही माइट हैव गॉन ऑन सो मैनी वॉयज सो ही नो दिस थिंग दैट वॉज द टाइम ऑफ टाइफून एंड समथिंग इज़ ब्रूइंग। वो कहते हैं कि कुछ तो शुरू होने वाला है, अबाउट टू ब्रू। यू वी हैव रेड दिस वर्ड इन द प्रीवियस चैप्टर ऑल्सो, द स्टोन सूप इन बोहेमिया। ब्रूइंग वहाँ पर मीनिंग था बॉयलिंग, यहाँ पर ब्रूइंग का मीनिंग है अबाउट टू स्टार्ट। अब कैप्टन कुमार को लग रहा है कि जो टाइफून है वो शुरू ही होने वाला है और उन तक भी वो पहुँचने वाला है। स्पार्क्स द रेडियो ऑफिसर रश टूवर्ड्स द कैप्टन विद अ शीट ऑफ पेपर, वेदर रिपोर्ट फ्रॉम मनीला सर। मनीला इज़ द कैपिटल ऑफ फिलीपींस। स्पार्क्स रेडियो ऑफिसर का नेम है। रश मीन्स भागते हुए आना, वो भागते हुए जल्दी जल्दी में कैप्टन कुमार के पास आता है और एक शीट पकड़ाता है पेपर की जिसके ऊपर वेदर रिपोर्ट है और उनको देता है कि सर ये वेदर रिपोर्ट है। ऑब्वियसली वो भागता हुआ आया, इट मीन्स दैट वेदर रिपोर्ट इज़ नॉट गुड। जस्ट वॉट आई सस्पेक्टेड, टाइफून एलसी इज़ डीपनिंग इन द पैसिफिक ओशन एंड मूविंग स्लोली इन अ नॉर्थ वेस्टली डायरेक्शन। At its present speed, it will pass 70 miles away from us within 24 hours. Too close for my liking. He shook his head grimly. Now, when he saw that sheet of paper, he said, "This is what I was expecting." जो मेरा doubt था, वो बिल्कुल clear है, वो बिल्कुल true है. जो मैं सोच रहा था, वही है. ये typhoon है, and the name of the typhoon is Elsie. एंड इट इज़ डीपनिंग इन पैसिफिक ओशन। डीपनिंग मीन्स और ज़्यादा गहरा हो रहा है पैसिफिक ओशन में। एंड स्लोली, मूविंग स्लोली, वो कौन सी डायरेक्शन में आ रहा है? नॉर्थ वेस्टली डायरेक्शन। कहते हैं कि जो इसकी, कैप्टन कुमार कहते हैं कि जो इसकी प्रेजेंट स्पीड है, इट विल पास 70 माइल्स अवे फ्रॉम अस विद इन 24 आवर्स। 24 आवर्स में वो 70 माइल्स क्रॉस करके वो उन तक पहुँच जाएगा। टू क्लोज फॉर माई लाइकिंग। अब वो कहते हैं कि मेरी तो एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा जल्दी ये हमारे पास पहुंच जाएगा। ही शुक हिज हेड ग्रिमली। ग्रिमली मीन्स सैडली, बहुत सैडली वो अपना सिर जो है वो हिलाते हैं, बहुत दुख में वो अपना सिर हिलाते हैं। इट्स इम्पॉर्टेंट टू रीच मिनाडो बाय मंडे विद आर फूड स्टॉक्स, द पीपल आर स्टार्विंग ऑलरेडी।
He reached out urgently for the phone. Secure everything on deck. Lash the cargo. अब वो कहते हैं कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इट्स वेरी अर्जेंट कि हम मंडे तक मेनाडो पहुंच जाएं, जहां वो अपना फूड कार्गो, फूड स्टॉक, जो स्टोरेज ऑफ फूड है वो लेकर जा रहे थे. नाउ ही सेइंग पीपल आर ऑलरेडी स्टार्विंग. स्टार्विंग मीन्स वेरी हंगरी, दे आर डाइंग विद हंगर. एंड वो ही रीच्ड आउट अर्जेंटली फॉर द फोन, फोन फ़ोन के लिए, फ़ोन करने के लिए वो बाहर जाते हैं अर्जेंटली. एंड सिक्योर एवरीथिंग ऑन द फोन, एवरीथिंग ऑन द डेक. वो कहते हैं कि डेक पर, यानी कि अपर पार्ट ऑफ द शिप पर जो भी है उसको आप सिक्योर कर लो. ही सेज दिस थिंग टू द अदर मेम्बर्स एज ही गो फॉर द फोन. एंड लैश द कार्गो, लैश मीन्स कार्गो को बांध दो, उसको बांध लो कार्गो को, ताकि कुछ भी टूटे फूटे नहीं, कुछ भी इधर उधर बिखरे नहीं. बाई द आफ्टरनून द विंड हैड विप्ड अप टू द स्पीड ऑफ 65 knots एन आवर. The sky grew dark with menacing clouds. Waves began to leap upwards with a terrifying ferocity. अब कहते हैं जब तक दोपहर हुई, जो विंड थी उसकी स्पीड और बढ़ गई. इट बिकम 65 knots. Knots इज अ मेजरिंग यूनिट ऑफ स्पीड. जैसे कि हम बिजली के लिए वॉट यूज़ करते हैं, लिक्विड चीज़ों के लिए लीटर यूज़ करते हैं, इसी तरह हम स्पीड को मेजर करने के लिए नॉट्स वर्ड यूज़ करते हैं. द स्काई ग्रू डार्क विद मिनेंसिंग क्लाउड्स. मिनेंसिंग मीन्स थ्रेटनिंग, बहुत ज़्यादा डराने वाले, धमकियाँ दे रहे हैं जो हमें, जो डरा रहे हैं, आवाज़ आ रही है जिनमें से काफ़ी डरावनी. ऐसे क्लाउड से, डार्क कलर के क्लाउड से कहते हैं सारा स्काई जो है वो भर गया है. वेव्स बिगेन टू लीप, लीप मीन्स जंप. कहते जो वेव्स थी, जो पानी में वेव्स आ रही थी, वो ऊपर की तरफ जंप करने लगी हैं. और विद द टेरीफाइंग फ्रियोसिटी, टेरीफाइंग इज़ वेरी डेंजरस, जो हमें स्केयर करे, हमें डराए. फिरोसिटी मीन्स इन अ वेरी वायलेंट बिहेवियर. जो वेव्स का बिहेवियर है वो बहुत वायलेंट हो गया, जिससे कि अब डर लग रहा है. द सी स्वेल्ड एंड हीव्ड एज दो अ मॉन्स्टर वॉज ट्रैप्ड अंडर द एनॉर्मस वेव्स. एज द शिप रोल्ड एंड पिच्ड अलार्मिंगली द स्प्रे फ्लू वाइल्ड कवरिंग द डेक विद वाटर. अब कहते हैं ऐसा लग रहा है कि जैसे जो सी है वो स्वेल हो गई है, सूज गई है, इतना पानी ऊपर तक आ गया. एंड हीव्ड, हीव्ड मीन्स टू टेक ब्रेथ. और ऐसा लग रहा है कि जैसे सांस ले रही है. और एज दो मीन्स जिस तरह के, जिस तरह की कोई मॉन्स्टर, कोई राक्षस पानी के नीचे ट्रैप किया हो, पकड़ के उसको पानी के नीचे बिठाया गया हो, बांधा गया हो. अंडर द एनॉर्मस वेव्स, एनॉर्मस मीन्स वेरी ह्यूज वेव्स जो हैं उनके नीचे जैसे कोई मॉन्स्टर बैठा सांस ले रहा हो, ऐसे पानी ऊपर नीचे हो रहा है. यानी कि जो वेव्स हैं वो ऊपर नीचे हो रही हैं. एक्चुअली में तो वेव्स ऊपर नीचे होती हैं, बट क्योंकि वहाँ पे टाइफून आने की वजह से पानी का लेवल बहुत ज़्यादा ऊपर हो गया है, तो राइटर ने यहाँ पे उसको मॉन्स्टर के साथ कंपेयर कर दिया कि जैसे कोई मॉन्स्टर पानी के नीचे ट्रैप किया हो, अपने आप को छुड़ाने की कोशिश कर रहा हो, प्लस सांस ले रहा हो ज़ोर ज़ोर से. ऐसा लग रहा है कि वेव्स इतनी ऊपर नीचे हो रही हैं. और जैसे ही शिप रोल करती है, पिच अलार्मिंगली, पिच मीन्स टू थ्रो, जो उनका कार्गो है उसमें से कुछ गिरता है. अलार्मिंगली, शॉकिंगली, बहुत ज़ोर से आवाज़ होती है, बहुत शॉकिंग, डेंजरस आवाज़ होती है, क्योंकि जब शिप रोल करता है तो अंदर जो मटेरियल है वो गिरता है. एंड स्प्रे फ्लू वाइल्ड, और बाहर से पानी बहुत वाइल्डली, बहुत बुरी तरह पानी का जो स्प्रे है वो आके डेक के ऊपर गिर रहा है. कवरिंग द डेक विद वाटर, एंड जो डेक है, जो अपर पार्ट ऑफ द शिप है, वो पूरी तरह से पानी से कवर हो रहा है. रेस्ट ऑफ द चैप्टर वी विल डू टुमारो. Thank you.